बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गाइस, आप लोग कंस्ट्रक्शन एंड हाइड्रोलिक मशीनरी पढ़ रहे हैं। लेक्चर 1 है और उसका पार्ट 2 है। लास्ट टाइम हम लोगों ने कोर्स आउटलाइन के बारे में देखा था। कोर्स आउटलाइन के बारे में हमने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखा था और साथ ही हमने उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को देखा था। आज हम अपने लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं फर्दर। तो आज का जो हमारा कॉन्टेक्ट इंट्रोडक्शन हमारा ऑलरेडी हो गया था, तो आज हमने पढ़ने फैक्टर्स बिहाइंड द सिलेक्शन ऑफ द कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट, कि किन किन फैक्टर की बेस पे आप लोग अपना कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट सेलेक्ट करते हो। क्योंकि आप जब भी कोई प्रोजेक्ट लगाने जा रहे हो तो आप एक स्पेसिफिक इक्विपमेंट चाहिए होगा। अगर आप एक्स्ट्रा लेकर जाते हो तो आपकी कॉस्ट ज़्यादा हो जाएगी, अगर आप कम लेकर जाते हो तो आपका टाइम कंज्यूम भी ज़्यादा होगा और आपका और आपका प्रोजेक्ट भी है वो डिले हो सकता है। तो आज हम देखते हैं कि हमारे लिए कौन कौन से फैक्टर्स लाइक आ रहे होते हैं जब हम कंस्ट्रक्शन के लिए इक्विपमेंट को सिलेक्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख लेते हैं कि फैक्टर्स बिहाइंड द सिलेक्शन ऑफ द कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट कौन कौन से हैं। पहले है आपका इकोनॉमिक कंसिडरेशंस। अभी हम इनको वन बाय वन अगेन तफसील से देखते हैं कि ये कौन कौन से होते हैं। ये जस्ट उनके नेम्स हैं आपको। सबसे पहले आपको इकोनॉमिक कंसिडरेशन, फिर आपका आ जाता है कंपनी स्पेसिफिक, फिर आपका साइट स्पेसिफिक आ जाता है, इक्विपमेंट स्पेसिफिक आ जाता है, और इस तरह आपके पास आ रहे हैं। तो अभी हम वन बाय वन इनको देख लेते हैं। तो पहला आ जाता है आपके पास इकोनॉमिक कंसिडरेशन। इकोनॉमिक कंसिडरेशन में क्या होता होगा, इकोनॉमिक से जाहिर है कि आपने सबसे पहले ये देखना है कि आपका कौन सा इक्विपमेंट की कितनी प्राइस है। अगर आप उसको रेंट पे परचेज़ करते हो तो आपको उसकी कितनी प्राइस पड़ेगी। अगर आप उसको अपना लिए परमानेंटली परचेज़ कर लेते हो तो आपको कितनी प्राइस पड़ेगी, और कितना टाइम में ये अपना पे बैक पीरियड होगा इसका, कि कितने टाइम में आपको इसके प्रॉफिट्स आना शुरू हो जाएंगे। तो हम देख लेते हैं। वो कहते हैं कि द इकोनॉमिक कंसिडरेशंस सच एज ओइंग कॉस्ट, ऑपरेटिंग लेबर कॉस्ट एंड ऑपरेटिंग फ्यूल कॉस्ट ऑफ द इक्विपमेंट आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट इन द सिलेक्शन ऑफ इक्विपमेंट। अब उसने आपके पास तीन चार चीज़ें बताई हैं। एक कहता है कि उसकी अपनी कॉस्ट, एक कहता है कि हमारे पास उसको जो लेबर ऑपरेट करवाएगी उसकी जो कॉस्ट आएगी, और फिर आता है कहता है कि उसके पास जो फ्यूल की कॉस्ट होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। लेट्स सपोज मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, एक छोटी सी चीज़, एक इक्विपमेंट के ले लेता हूँ, वो है बिल्डोज़र आपके पास। तो आपको ने ये देखना है कि बिल्डोज़र जब आप ख़रीदने जाएंगे तो उसकी अपनी कॉस्ट क्या आएगी, जो ड्राइवर उसको रन कर रहा होगा या जो उसका हेल्पर होगा साथ में, उनके दोनों को मिला के जो उनकी कॉस्ट आएगी, जो उसको ऑपरेट कर रहे हैं पर्सन, उनकी क्या कॉस्ट आएगी, और फिर उसके फ्यूल की क्या कॉस्ट आएगी। एक तो ये चीज़ आपने देखनी है। ये आपने चीज़ें क्यों देखनी है, क्योंकि आपको देखने से पता चलेगा कि आप अपना बाय कर ले तो आपके लिए बेनिफिट रहेगा, या आप इसको रेंट पे ले लो और अपनी लेबर भी अपनी लेने के बजाय आप लेबर भी रेंट पे ले लें, तो उनसे आपको ज़्यादा बेनिफिट्स होंगे। बिसाइड द रीसेल वैल्यू, द रिप्लेसमेंट कॉस्ट ऑफ द एग्जिस्टेंट इक्विपमेंट एंड सॉल्वेज वैल्यू एसोसिएटेड विद द इक्विपमेंट आर आल्सो इंपॉर्टेंट। वो कहता है कि आपने जब इसको रीसेल करना है, एक तो आपको रीसेल पता होना चाहिए कि अगर आप अपना इक्विपमेंट अपने लिए परचेज़ करते हो इक्विपमेंट, तो आपकी उसकी रीसेल वैल्यू क्या होगी। वो कहता है, और फिर क्योंकि और जब आप उसको रिप्लेस करवाने जाओगे किसी और इक्विपमेंट से, तो फिर आपको उसका कितना खर्चा पड़ेगा, क्योंकि आपका हर प्रोजेक्ट के लिए आपको सेम इक्विपमेंट नहीं चाहिए होता। आपका प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट क्या होता है, इक्विपमेंट आपका वेरी कर रहा होता है। तो आपने देखना है कि अगर मैं अपने इक्विपमेंट को या तो रीसेल करता हूँ या क्या करता हूँ कि उसको मैं रिप्लेस करवाता हूँ किसी और इक्विपमेंट से, तो उसकी जो एग्जिस्टिंग कास्ट होगी क्या ये उसको ओवरकम कर पाएगा, या क्या मेरे लिए फिर ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा, या फिर मेरे लिए मोस्ट इकोनॉमिकल हो जाएंगी ये चीज़ें। तो आपने ये सारी चीज़ें फैक्टर्स को देखना है, क्योंकि ये आपने क्यों अभी हमने क्या किया था, हमने कहा था कि हम सारे फैक्टर्स को देखेंगे कि हमने किन किन फैक्टर्स की बेस पे अपना इक्विपमेंट लेना है। तो सबसे पहले आपने देख लिया अभी कि हमने इकोनॉमिक कंसिडरेशन देखना, और इकोनॉमिक्स में आपने सारी चीज़ें देख ली, डिफरेंट फैक्टर्स, कि हमने इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए फिर अपना सेलेक्ट करना है इक्विपमेंट हमारा कौन सा हो। अगला पॉइंट हमारा आ जाता है कंपनी स्पेसिफिक। अब कंपनी स्पेसिफिक से क्या मुराद है, लेट्स सपोज कोई हम कहते हैं कि एक आपके पास दो कंपनी है, एक आपके पास कंपनी आ जाती है जापान की, एक कंपनी आ जाती है आपके पास लोकल। अब जो लोकल कंपनी जो चीज़ें बना रही होगी वो उसके ना तो वो स्टैंडर्ड्स में भी मेंटेन कर रही हो, और ना वो पता है मे भी आपके पास है कि वो मटेरियल हैंडलिंग की उसके पास इतनी कैपेसिटी ना हो जितना आप उसको लीज कैपेसिटी के लिए लेना चाह रहे हैं। तो कहते हैं द सिलेक्शन ऑफ इक्विपमेंट बाय अ कंपनी मे बी गवर्नड बाय इट्स पॉलिसी और ओनिंग और रेंटिंग। वो कहते हैं कि अब आपने कंपनी की पॉलिसीज़ देखनी है कि वो जो अपना इक्विपमेंट बना रही है क्या वो रेंट के लिए बना रही है, या वो मतलब सिर्फ और चीज़ें रेंट पे देती है, या वो क्या चीज़ें आपको अपनी परमानेंटली सेल भी करती है।
तो इन चीज़ों को आपने एम्फेसाइज करना है। कंपनी की रिक्वायरमेंट्स आप लोगों ने देखनी है कि कंपनी को जब मैं परचेज़ करना चाह रहा हूँ तो क्या यार कि इस कंपनी की टर्म्स एंड कंडीशन हमारे साथ मीट कर रहे हैं, आपने कितने परसेंट उसको कितने परसेंट आपको वो डिस्काउंट्स दे रहे हैं, कितने परसेंट आपको उसमें प्रॉफिट आएगा अगर आप उसको परमानेंटली परचेज़ कर लेते हो। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने देख के चलनी है। आगे कहता है हमारे पास साइट स्पेसिफिक। अब साइट स्पेसिफिक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपके पास क्या आ जाती है, साइट स्पेसिफिक आ जाती है। क्योंकि आपकी जो फॉर एग्जांपल ड्रिलिंग की साइट है और एक आपके पास है कंस्ट्रक्शन की साइट। अब कंस्ट्रक्शन की साइट और ड्रिलिंग की साइट टोटली डिफरेंट है। अगर आप कंस्ट्रक्शन वाला इक्विपमेंट अपनी ड्रिलिंग वाली साइट पे ले जाते हैं तो वो टोटली फेल हो जाएगा वहाँ पे जाके, क्योंकि ड्रिलिंग के लिए और आपको इक्विपमेंट चाहिए होता है, कंस्ट्रक्शन के लिए आपको और इक्विपमेंट चाहिए होगा। तो आपने अपनी साइट को जो स्पेसिफिक कर लेना है, जिस साइट के लिए आप काम कर रहे हो कि इस साइट के लिए स्पेसिफिक आपको कौन कौन से इक्विपमेंट चाहिए। आगे जाके वो वही चीज़ें आपको बता रहा है कि आप फॉर एग्जांपल द सॉइल एंड द प्रोफाइल ऑफ अ साइट में डिक्टेट वेदर टू गो फॉर अ क्रॉलर माउंटेड इक्विपमेंट और अ व्हील माउंटेड इक्विपमेंट। वो यही कह रहा है कि आपकी साइट ही बताएगी कि आपने क्रॉलर टाइप के इक्विपमेंट लेना है या आपने व्हील टाइप का जिसमें व्हील्स लगे होते हैं आपने वो वाला इक्विपमेंट लेना है। क्योंकि आप देखें लेट्स सपोज आपने कोई कराला टाइप की इक्विपमेंट ले लिया और वहाँ पे आपको व्हील टाइप की चाहिए, तो वो तो आपकी एफिशिएंसी कम कर देगा ना। एक तो आपकी एफिशिएंसी कम कर देगा, साथ में आपका टाइम कंज्यूम करेगा, और ये दो ही चीज़ें तो होती हैं आपकी। अगर आपकी कॉस्ट बढ़ जाती है या आपका टाइम बढ़ जाता है तो आपका प्रोजेक्ट फेल हो जाता है, आपका प्रोजेक्ट कोई फर्दर यूज़ का नहीं रहता। मतलब कि वो प्रोजेक्ट्स आपको पे बैक पीरियड जो होता है वो फिर सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ती हैं कि आपको प्रोजेक्ट जब फेल होता है तो आपको बहुत से लॉसेज आते हैं। आगे जाके आपको फ्यूचर में जो लोग आपकी बैक प्रोग्रेस रिपोर्ट देख रहे होते हैं वो नहीं अच्छा फील कर रहे होते। तो डिफरेंट बहुत से लॉसेज आपके इसमें आ रहे होते हैं कि आपकी साइट स्पेसिफिकेशंस सिलेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने साइट स्पेसिफिकेशन को हर हिसाब से देखना है, तभी आप उस हिसाब से अपना इक्विपमेंट क्या है परचेज कर सकोगे। नेक्स्ट आ जाता है आपके पास कि इक्विपमेंट स्पेसिफिक। अब आ जाता है वो कहता है कि एक तो हमने देखना है कि हमारे पास साइट कौन सी है, ड्रिलिंग की साइट है, कंस्ट्रक्शन की साइट है, किस साइट के लिए हमने कौन सा इक्विपमेंट यूज़ करना है। अब वो कहते हैं कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट स्पेसिफिक। अब लेट्स सपोज आपने कंस्ट्रक्शन का इक्विपमेंट लिया, हर इक्विपमेंट का एक स्पेसिफिक वर्क होता है। जैसे मैंने आपको एडवांटेजेस में बताया था कि आप जो ट्रैक्टर का काम होगा वो ट्रैक्टर से ही लेंगे। ये नहीं कि आप ट्रैक्टर की जगह क्या है कि आप बिल्डोजर का काम लेना शुरू कर दें। जब आप बिल्डोजर का काम लेना शुरू करोगे तो क्या होगा, अल्टीमेटली उसकी एफिशिएंसी नहीं होगी उस हिसाब से, और उस हिसाब से वो आपको प्रोग्रेस नहीं देगा, और उससे आपकी कंजम्पशन भी ज़्यादा होंगी। तो आपने ये देखना है कि अपने इक्विपमेंट के हिसाब से, एक तो आपने ये देख लिया कि अपने प्रॉपर काम के लिए प्रॉपर इक्विपमेंट यूज़ करना है। सेकेंडली आपने उसके प्राइस टैग्स देखने हैं कि आपका जो इक्विपमेंट है अगर आप उसको परमानेंटली परचेज करते हो तो वो आपके लिए बेटरमेंट है, या आप उसको अपने लिए परचेज कर रेंट पे लेते हो वो आपके लिए बेटर है। या फिर आप इसकी तीसरा क्या चीज़ है, तीसरी ये है कि आप देखते हो कि मैंने इक्विपमेंट खरीदा, उसकी रीसेल वैल्यू एक स्पेसिफिक आ रही है, तो आपने वो भी साथ में देखना है कि क्या अगर मैं इसको रीसेल कर दूं तो मेरे लिए ये ज़्यादा बेनिफिट होगा इंस्टेड कि मैं इसको रेंट पे परचेज करूं। या फिर आपने ये देखना है कि आप उसको ले आते हो और उसकी मेंटेनेंस की जो चीज़ें हैं वो किस तरह की, क्या आपको अवेलेबल हैं कि नहीं है। लेट्स सपोज आप एक ऐसी चीज़ ले आते हैं जिसकी आपके पास मेंटेनेंस की भी चीज़ें नहीं है, तो वो तो इक्विपमेंट अगर ड्यूरिंग वर्किंग आपका फेल हो जाता है तो आप क्या है कि उसको मज़ीद कंटिन्यू ही नहीं कर सकते। तो इसलिए आपने अपने इक्विपमेंट के साथ स्पेसिफिकली रहना है कि आपको पता हो कि मैंने इक्विपमेंट कौन सा यूज़ करना है, इसकी इकोनॉमिक्स क्या हैं और इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसके आगे यूटिलाइजेस क्या हैं। आगे आ जाता है आपके पास क्लाइंट एंड द प्रोजेक्ट स्पेसिफिक। अब एक होता है आपका क्लाइंट, एक होता है आपका प्रोजेक्ट। क्लाइंट वो होता है जिसका आप प्रोजेक्ट ले रहे होते हो। अब आपने प्रॉपर क्लाइंट और प्रोजेक्ट के दरमियान रिलेशंस को लेके चलना है। अब किस तरह वो कहता है, द ओनर एंड client in a certain project may have certain preferences that are not in line with the constructions company's preferred policies as far as the equipment procurement is concerned। वो कहते हैं कि हमारे पास जो कि क्लाइंट जो चीज़ें चाह रहा होता है या ओनर जो चीज़ें चाह रहा होता है वो आपने समटाइम्स देखते हैं कि आपकी कंपनी की पॉलिसी से बिहाइंड जा रही होती हैं। तो अगर वो कंपनी की पॉलिसी से बियॉन्ड जा रही हैं तो वहाँ पे आपने उनकी प्रायोरिटीज से आपने उनको बताना है कि यार हमारी कंपनी इतनी चीज़ें आपको दे रही है, इससे ज़्यादा हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। तो जब आप लोग एक स्पेसिफिक वो चीज़ें दे दोगे तो उससे क्या होगा कि आप उसकी टर्म्स एंड पॉलिसी का आपको पता होगा, आपकी टर्म्स एंड पॉलिसी का उसको पता होगा। तो उसमें ये कि एट दी एंड जाके आपके पास कोई फ्लाज नहीं आएंगे, कोई रिजेक्शंस नहीं आएंगे, कुछ आपका मटेरियल ज़ाया नहीं होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि लेट्स सपोज वो चाहता है कि मुझे एक घर बना के देना है, आपने वो घर बना के देना, उसका प्रॉपर स्केड्यूल है, वो चाहता है कि मुझे एक मंथ में एक घर चाहिए। आप क्या सोचेंगे कि ये घर जो है वो 1.5 महीने में बनेगा,
और उसकी क्वालिटी वो ये मांग रहा है, उसकी सेफ्टी भी उस हिसाब से मांग रहा है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी कंपनी उसको कौन कौन से पैरामीटर्स प्रोवाइड कर सकती है। अगर आप उसको क्वालिटी और स्केड्यूल प्रोवाइड कर सकते हैं तो, और आप सेफ्टी के लिए आप उसके प्रिकॉशन नहीं है, तो आपका तो प्रोजेक्ट उसके लिए फेल हो जाएगा ना, कि वो तो उसको लेगा नहीं, क्योंकि वो कहेगा कि मेरे लिए इसके प्रॉपर सेफ्टी नहीं है। तो ये सारे आपने केसेस लेके चलने हैं कि ओवरऑल आपने, और क्लाइंट का जो क्लाइंट में और जो प्रोजेक्ट है वो आपने पैरेलल उनको लेके चलना है, कि जो आप कि क्लाइंट्स की रिक्वायरमेंट क्या आपका प्रोजेक्ट उस हिसाब से रन कर रहा है। अगर उस हिसाब से रन नहीं कर रहा तो आप उसका प्रॉपर चेक एंड बैलेंस करें और उसकी डिमांड्स को देखें कि हमारी डिमांड्स क्या हैं और हम उसको यील्ड करके क्या दे रहे हैं, हमारी प्रोडक्शन क्या है। तो जब आप ये चीज़ें पैरेलल चलेंगी तो आपका प्रोजेक्ट क्या होगा, ओवरऑल आपका सक्सेस की तरफ जाएगा। आगे जाता है मैन्युफैक्चरर स्पेसिफिक। अब मैन्युफैक्चरर स्पेसिफिक में वही बात आ जाती है कि आप क्या बना रहे हो। एक तो चीज़ थी कि क्लाइंट क्या डिमांड कर रहे हैं, एक चीज़ आती है कि आप क्या बना रहे हो। अ कंस्ट्रक्शन कंपनी में प्रेफर टू बाय इक्विपमेंट फ्रॉम द सेम मैन्युफैक्चरर अगेन एंड अगेन। अब सॉरी, यहाँ पे वो आपको मैन्युफैक्चरर के इस हिसाब से बता रहा है कि जो आपका इक्विपमेंट है उसका जो मैन्युफैक्चरर है, सॉरी आपको किसके बारे में बता रहे हैं, जो इक्विपमेंट का मैन्युफैक्चरर है वो किस चीज़ के बारे में, क्योंकि वो आपको क्या क्या चीज़ें दे रहा है। अगर वो आपको आपकी रिक्वायरमेंट की चीज़ें विद इन इकोनॉमिकल कंडीशंस के साथ आपको दे रहा है, जिस पे आपकी बाइंग कॉस्ट कम है और उसकी क्वालिटी भी बेस्ट है, तो आप जाहिर सी बात है उसी मैन्युफैक्चरर के साथ कंसल्ट करोगे। सेकेंड, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपको मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ तो वो ये कहता है कि आपने जो इक्विपमेंट फॉर एग्जांपल एक बंदे से परचेज़ किया, जाके आप एक बंदे से अपना करालर परचेज़ करते हो एक कंपनी से, अगर वही कंपनी आपके पास ट्रैक्टर भी बना रही है तो आप उससे जब ट्रैक्टर परचेज करोगे तो वो आपको इसमें ज़्यादा डिस्काउंट देगा, क्योंकि वो उसकी पॉलिसी होगी कि फॉर एग्जांपल कोई मेरे पास दो से ज़्यादा आइटम्स लेता है तो मैं उसको डिस्काउंट करूँगा। तो आपने ये कोशिश करनी है कि जो आपका पहला मैन्युफैक्चरर है जिससे आप ऑलरेडी सामान ले आए हैं, तो आप दोबारा भी उसी के पास जाएं, उसके साथ आपकी डीलिंग्स अच्छी हो। आपका मैन्युफैक्चरर स्पेसिफिक होना चाहिए कि लेट्स सपोज मैंने ये चीज़ लेनी है तो मेरे लिए ये मैन्युफैक्चरर स्पेसिफिक है, क्योंकि जब आप उसको स्पेसिफिकली होगा आपके पास तो आपकी फिर अगेन सारी चीज़ें जो मैंने पहले डिटेल से बताई हैं वो सारी की चार्जेस क्या होंगी, स्मूथ रन करना शुरू कर देंगे। एट दी एंड आपके पास आ जाती है लेबर कंसल्टेशन। अब लेबर कंसल्टेशन में क्या होता है कि आपने देखना है कि आपकी लेबर की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और आप इक्विपमेंट जो परचेज कर रहे हो क्या आपकी जो लेबर है आपकी उस इक्विपमेंट को रन करवा सकती है। लेट्स सपोज आपके पास ऐसे पर्सन ही नहीं है कि जो उस इक्विपमेंट को चला सकें। अगर कोई आप फॉर एग्जांपल एक ऐसी हैवी क्रेन ले आते हैं जिसके आपके पास क्रेन ड्राइवर ही नहीं है, उसको हैंडल करने वाला पायलट ही नहीं है आपके पास, तो आपने देखना है कि आपका मैन पावर में, यानी कि आपके मैन पावर का जो आपके पास उसकी एबिलिटीज़ हैं, उसके पास जो उसकी टेक्निक्स हैं, क्या लोगों के पास उसको रन करने की टेक्निक्स हैं, क्योंकि आपने लेबर को प्रॉपर साथ लेके चलना है। अगर आपकी उनकी टेक्निक्स को फेल हो जाती हैं, अगर मेन पावर की शॉर्टेज होती है मैन पावर की, तो आपका क्या होगा अल्टीमेटली, फिर वही बात कि आपका प्रोजेक्ट डिले हो जाएगा। जब आपका प्रोजेक्ट डिले हो जाएगा तो आपको प्रोजेक्ट अपना प्रॉपरली फिजिबल ही नहीं रहेगा। तो कहते हैं कि हमारे पास शॉर्टेज ऑफ द मैन पावर इन सम सिचुएशंस में लेड टू द डिसीजन इन द फेवर ऑफ प्रोक्योरिंग इक्विपमेंट दैट इज हाईली ऑटोमेटेड। वो कहते हैं कि मे बी समटाइम पॉसिबल है कंट्री में, जिस तरह के मैं आपको बताऊं कि आजकल कोविड-19 की वजह से सिचुएशन चल रही है, तो क्या है कि आपके पास पावर मैन पावर तो शॉर्टेज है क्योंकि लोग घरों में बैठ गए हैं, लोगों का आप लोगों ने उनको गैदर नहीं करना। तो अब क्या है, अब जब आप मशीनरी परचेज करते हो तो वो आपका सारा का सारा सिस्टम जो है वो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटेड हो जाएगा, कि वो ऑटोमेटिक्स पे चला जाएगा, आपका मशीनरी पे चला जाएगा। तो आपने ये सारी चीज़ें लेके चलनी है कि क्या आपकी जो साइट है वहाँ पे आपके पास ये वाला इक्विपमेंट फिजिबल है या नहीं है। Further, the selection of equipment may be governed by the availability or the non-availability of the trained manpower। वो ये है कि आप फिर मैंने आपको जो ये चीज़ पहले एक्सप्लेन कर दी कि क्या आपको वो इतना टेक्निकली उस एबल है कि अपने प्रोजेक्ट को हैंडल कर सके। अगर नहीं है तो आपने उस हिसाब से अपनी लेबर को लेके चलना है कि एक लेबर को स्पेसिफिक काम देना है, मैनेजर को मैनेजर की पोस्ट पे काम देना है, इंजीनियर से टेक्निकल काम लेना है आपने, और लेबर से जो ड्राइवर से ड्राइवर्स के काम लेना है। ये नहीं कि आप ड्राइवर को अपने ड्रिलिंग पे लगा दो तो उसकी क्या होगी, एफिशिएंसी अल्टीमेटली ज़ीरो हो जाएगी। तो आपने लेबर से एक स्पेसिफिक काम लेना है, उसको भी प्रॉपरली मैनेज करना है, और लेबर भी आपके इक्विपमेंट की कंसिडरेशन पे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो अभी आपने डिफरेंट फैक्टर देखे कि कौन कौन से फैक्टर्स आपके अफेक्ट कर रहे हैं आपकी कंस्ट्रक्शन के इक्विपमेंट को। होप सो आपको ये लेक्चर समझ आएगा। इंशाल्लाह हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में अपने टॉपिक को मज़ीद अपने नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट कंस्ट्रक्शन की और हाइड्रोलिक की वीडियोज़ के साथ आपके साथ प्रेजेंट होंगे। होप सो, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।